नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर अर्पित चोपड़ा जैन की आरोग्य सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी चिकित्सा में आपका स्वागत है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि डॉक्टर अर्पित चोपड़ा जैन की जो सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी चिकित्सा है, इसकी ख्याति न सिर्फ मध्य प्रदेश में बल्कि भारत के कई अन्य राज्यों में भी इसकी ख्याति फैल चुकी है। और कई राज्यों से, मध्य प्रदेश के जो लगे हुए राज्य हैं, इसके अलावा भी अन्य देशों से भी लोग यहाँ पर ट्रीटमेंट लेने के लिए आ रहे हैं। ऐसे ही एक पेशेंट आज हमारे साथ हैं। जी नमस्कार दादाजी, आरोग्य सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी चिकित्सा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जी दादाजी, आपका शुभ नाम? ओपी श्रीवास्तव। कहाँ से आए हैं? मैं इंदौर से लोकल। इंदौर से। क्या समस्या है अंकल जी? मेरी बेटी को सूखी खांसी आ रही है 5-6 महीने से। 5-6 महीने से? तो 5-6 महीने में उन्होंने कहीं इलाज करवाया है? इलाज करवाया है, एलोपैथी भी करवाया है और आयुर्वेदिक की भी दवा कुछ ली है, ये पतंजलि की। जी। तो थोड़ा बहुत फायदा होगा, बाकी कंप्लीट पूरी तरह से फायदा नहीं। ठीक। अभी क्या नाम है आपकी बेटी का? प्रगति श्रीवास्तव। ओके। अभी प्रगति जी को वैसे ही खांसी और वो चल रही है या थोड़ी बहुत कम हुई है? कम हुई है लेकिन चल रही है। चल रही है, मतलब पूरी तरह से खत्म नहीं हो पाई। वो ठसका आता है उसको। ठसका आता है, इसके सिवा और कुछ भी हो रहा है उनको खांसी के साथ? नहीं, और कुछ नहीं। चेस्ट में दर्द, पेन, थोड़ा हैवीनेस रहती है। थोड़ा हैवीनेस रहती है। ओके। अभी डॉक्टर अर्पित चोपड़ा जैन के पास आप पहली बार आए हैं? जी। कैसे पता चला था सर के बारे में? मैंने पेपर में एडवर्टाइजमेंट देखा था एक बार, तो नंबर नोट करके रखा था, तो उसके आधार पे। ओके। अभी सर से पहली बार मिले हैं अपनी बेटी के लिए, कैसा लग रहा है सर से मिलने के बाद? अच्छा लग रहा है, उनका काम ठीक हो जाएगा, ये अच्छा लग रहा है। अच्छी बातचीत रही है आपकी उनके साथ? हाँ। आपने जो जो समस्याएं उनको बताई अपनी बेटी से रिलेटेड, उन सब का जवाब आपको अच्छे से मिला, जिससे आप काफी हद तक संतुष्ट हैं। बाकी आप जो दवाइयाँ लेंगे और वो जब आपकी जो बेटी है प्रज्ञा जी, वो जब दवाइयाँ खाएंगी और उसके बाद जो रिजल्ट मिलेगा उसके बाद आप हमें और अच्छे से बता पाएंगे। जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद दादाजी। डॉक्टर अर्पित चोपड़ा जैन की आरोग्य सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी चिकित्सा पर विश्वास दिखाने के लिए और उसे अपनाने के लिए आपसे अगली बार 1 से 2 महीने बाद जब वो दवाइयाँ ले लेंगी तब आप यहाँ पर आएंगे, या आपकी बेटी जो है प्रज्ञा जी वो यहाँ पर आएंगी, तब हम उनसे दोबारा से मिलेंगे, बातचीत करेंगे, उनसे उनका दवाइयों का, डॉक्टर साहब से कांटेक्ट का जो अनुभव है वो लेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्रार्थना करेंगे बाबा महाकाल से कि जल्द से जल्द प्रज्ञा जी की जो समस्या है वो पूरी तरह से खत्म हो जाए और आप और आपका परिवार हमेशा स्वस्थ रहे और एक खुशहाल जीवन यापन करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। हमारा पता है डॉक्टर अर्पित चोपड़ा जैन, आरोग्य सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी क्लिनिक, जंजीरवाला चौराहा, न्यू पलासिया, इंदौर।